بسم اللہ الرحمن الرحیم، نئی بات کے ساتھ میں ہوں فواد احمد۔ ناظرین، 15 ستمبر 1947 وہ دن تھا کہ جب کراچی سے 250 کلومیٹر دور سمندری راستے کے ذریعے آنے والی ریاست گجرات، جو ریاست جوناگڑھ ہے بنیادی طور پر، اس کی فصیل پر پاکستان کا پرچم لہرایا گیا۔ اس کا پاکستان کے ساتھ الحاق کا وہاں کے نوابین نے فیصلہ کیا، جو کہ مکمل طور پر قانونی تھا اور اس ایکٹ کے تحت تھا کہ جو برطانیہ کی پارلیمنٹ سے جاری ہوا تھا، کہ جس میں ریاستوں کو یہ آپشن دیا گیا تھا کہ وہ پاکستان کے ساتھ مل جائیں، ہندوستان کے ساتھ مل جائیں، یا اپنے آزاد وجود کو برقرار رکھیں۔ نواب آف جوناگڑھ نے اس وقت، نواب مہابت خان نے فیصلہ کیا کہ انہوں نے پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا ہے۔ اس الحاق کے بعد ہوا یہ کہ 2 ماہ سے کم عرصے کے بعد کے دوران ہی ہندوستان نے ریاست جوناگڑھ پہ قبضہ کر لیا، اور ریاست جوناگڑھ پہ قبضہ جو تھا وہ بالکل ایسا ہی تھا کہ جس طریقے سے کوئی شخص کسی کی پراپرٹی میں گھس کر قبضہ کر لے، اور یہ قبضہ بزور طاقت کیا گیا۔ یہ غازبانہ قبضہ آج تک قائم ہے۔ آج 70-72 سال گزرنے کے بعد بھی ہندوستان ہٹ دھرمی سے، جس طرح سے اس نے کشمیر پہ قبضہ کر رکھا ہے، اسی طریقے سے ریاست جوناگڑھ پہ بھی قبضہ کر رکھا ہے۔ ریاست جوناگڑھ کا کیس کیا تھا، کس طریقے سے الحاق ہوا، نواب مہابت خان کی سوچ کیا تھی، قائد اعظم محمد علی جناح نے اس کو ویلکم کیسے کیا، نوابین کا طریقہ کیسا تھا، ریاست کے لیے جو اصول ہوتے ہیں ریاست چلانے کے وہ کیسے تھے، انہیں ساری چیزوں پہ بات کریں گے آج کے پروگرام میں۔ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے والی ریاست جناب محمد جہانگیر خان جی، جو نوابین کے سلسلے میں سے ہیں اور نواب ہیں ریاست جوناگڑھ کے۔ ان سے بات کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ آخر یہ مقدمہ کیا تھا۔ بہت شکریہ نواب صاحب آپ کے وقت کا۔ نواب صاحب، ایک تاریخی پس منظر ہے جوناگڑھ کا، اور ایک قانونی پس منظر ہے، تاریخی سے زیادہ یہ قانونی ہے کہ جو تقسیم کا ایک معاہدہ ہوا تھا اس کے تحت جو ہے ریاست جوناگڑھ نے پاکستان کے ساتھ ملنے کا فیصلہ کیا تھا، قائد اعظم محمد علی جناح کو دستاویزات پیش کی گئی تھی۔ کیا تاریخی پس منظر تھا، کس بنیاد پر ریاست جوناگڑھ نے پاکستان کا حصہ بننے کو پریفر کیا تھا بجائے اس کے کہ وہ ہندوستان کا حصہ بنتے، کیونکہ تو تمام ریاستوں کے اپنے اختیار میں تھا کہ کس کا حصہ جا کر وہ بنے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فواد احمد صاحب، آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کے کرو کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں تہ دل سے، اور خصوصاً آپ کے نیو چینل کا کہ آپ نے مجھے آج چند کلمات عوام میں پہنچانے کی ہمیں مدد کری۔ جوناگڑھ کے ایشو کو، یہ ہمارا جوناگڑھ کا کوز ہے گا جسے ہم 1947 سے لے کے چل رہے ہیں ابھی تک، اور جب تک کہ اس کا کوئی نہ کوئی نتیجہ نہیں ہوگا، یہ ہماری جو ہے یہ تحریک جو ہے، ہمارا سلسلہ جو ہے یہ جاری و ساری رہے گا۔ تو اس میں آپ نے جیسے فرمایا، ابھی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کے دو پہلو ہیں، ایک تو تاریخی پہلو ہے اور دوسرا اس کا جو ہے وہ لیگل قانونی پہلو بھی ہے گا۔ بالکل۔ تو سب سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، آپ مجھے اجازت دیں تو میں آپ کو تھوڑا سا اس کا، اپنی ریاست کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ سمجھانا چاہتا ہوں۔ نواب صاحب، ریاست کا جو بیک گراؤنڈ ہے نا، اس کے اوپر میں نے آپ سے پروگرام میں آگے بات کرنی ہے کہ ریاست کے بنیادی خد و خال کیا تھے۔ جی ہاں، اصل میں ہم شروع کرتے ہیں وہاں سے کہ جہاں پر ریاست کا پاکستان کے ساتھ الحاق ہوا۔ اچھا، کیونکہ یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے ہمارے لوگوں کے لیے۔ سب سے اہم دلچسپی یہ ہے کہ جو ریاست، پھر ریاست کے متعلق بھی معلوم کریں گے، ظاہر ہے کہ ایک شاندار ریاست تھی، امیر ترین ریاست تھی، اس کے علاوہ یہ پہلی ریاست تھی کہ جہاں پر ٹرین چلنا شروع ہوئی، مطلب ایک ریاست کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ بھی میں آپ سے پوچھوں گا، تھوڑا سا الحاق کے متعلق پہلے بتائیے گا۔ جی، بہت بہتر رہے گا۔ اصل میں یہ ہوا کہ جب تقسیم ہند کا وقت آیا، اس موقع پر برطانیہ سرکار جو تھا وہ ایک پیرامونٹ پاور تھا، اور اسے سبھی ایکسیپٹ کرتے تھے کہ جی سب سے بڑی طاقت ہے گریٹ برٹن، بالکل اس میں کوئی شک نہیں تھا۔ تو وہ اس طرح، پھر جوناگڑھ کے بھی ہمارے بھی معاہدے ہوئے جس طرح دوسری ریاستوں کے ہوئے تھے ان کے ساتھ، اور ہم نے ایکسیپٹ کرا تھا کہ جی ٹھیک ہے، یو آر پیرامونٹ پاور ہندوستان۔ تو جب یہ تقسیم کا موقع آیا تو پھر وہ کچھ قانون بنائے ان لوگوں نے، اور وہ اس ایکٹ کے تحت جو تھا یہ ساری تقسیم وغیرہ ہوئی۔ تو اس میں انہوں نے یہ کرا تھا کہ یہ جو ایکٹ بنی تھی، یہ آف کورس یہ یقیناً برٹش پارلیمنٹ سے اپروو تھی یہ ایکٹ، اور اسے برٹش پارلیمنٹ نے ریٹیفائی کرا تھا۔ تو اس میں یہ تھا کہ یہ چند چیزیں انہیں جو ساورن اسٹیٹس تھیں، جو رولرس تھے،
उन्हें दी थी, यानी कि तीन सब्जेक्ट्स दिए थे कि ठीक है आप ये ऑप्शन, हाँ ये इस पर आप कर लें। और दूसरा ये था कि अगर जो जो सॉवरेन चाहे वो चाहे तो हिंदुस्तान के साथ इलाक करे तो हिंदुस्तान के साथ इलाक कर ले, पाकिस्तान के साथ करे तो उसके साथ कर ले, या फिर इंडिपेंडेंट रहना चाहे तो इंडिपेंडेंट रहे। तो ये तीन चीज़ों के ऊपर ये हुआ था। तो जैसे आपके हैदराबाद दक्कन जो था वो आज़ाद रहना चाह रहा था क्योंकि वो सबसे बड़े थे, इज एग्जॉल्टेड हाइनेस, वो निज़ाम्स डोमिनियंस कहलाती थी, तो वो आज़ाद रहना चाहते थे, मगर वहाँ भी फौज भेजी गई जिसे ज़बरदस्ती कब्जा किया गया, जी हाँ, जिसे पुलिस एक्शन कहते हैं। इसी तरह यहाँ भी हुआ पुलिस एक्शन, जूनागढ़ में भी उसकी फौज भेजी गई। तो नवाब साहब ने ये सोचा क्योंकि एक तो हमारे पास हम इंजॉय कर रहे थे तकरीबन 100 माइल्स ऑफ कोस्ट लाइन बहर अरब पे, गुजरात की जो सारी है, जी हाँ, 100 माइल हमारा समंदरी साहिल था, तो उसे हम मैरिटाइम स्टेट थे। तो हमारे दादा ने सोचा कि ठीक है ये आगे उनके कुछ उनके एक विजन होते थे उनके, तो उनने सोचा होगा कि जी, बिकॉज उस वक़्त ये था कि जो भी वो करते थे तो वो अपने बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द पीपल का सोच के वो अपने एग्ज़ाम उठाते थे। तो सबसे पहले तो हमारे यहाँ ये था कि थोड़ी अक्सरियत हिंदुओं की थी, मगर वहाँ हिंदू या मुस्लिम्स का कोई सवाल नहीं था, तफरीक नहीं थी, कोई किस्म की नहीं थी। और नवाब साहब को वो चाहते थे क्योंकि ये प्राइम मिनिस्टर, नॉमिनेटेड प्राइम मिनिस्टर के अहदों पर रहे सारे बड़े बड़े राव बहादुर्स और हिंदू कम्युनिटी के जो लोग थे और एडमिनिस्ट्रेशन में, और क्योंकि मेजॉरिटी ज़्यादा थी तो हमारे जो थे नवाबीन थोड़ा सा लीन करते थे उनकी तरफ कि उनको कोई एहसास ना हो इस बात का, तो बिल्कुल कतई एहसास नहीं था। तो बहुत खुश थे जब इतने साल 100 साल हुकुमरानी चली। तो जब इलाक का वक्त आया पाकिस्तान के साथ तो उनने ये कहा कि स्टेट काउंसिल जो थी वो रिप्रेजेंट करती थी, इट वॉज द गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट जो रिप्रेजेंट करती थी ऑफ दोनों हिंदूज एज वेल एज द मुस्लिम्स, पूरी रियासत को जरूरत है तो यहाँ के आप हमें ओपिनियन लें पब्लिक का और बताएं। तो यानी कि वो पब्लिक बिल्कुल जिसको कहते हैं कि आंखें बंद करके नवाबों पर एतमाद करती थी, क्योंकि वो रिश्ता एक ऐसा रहा कई सौ साल से कि जैसा एक उनको कहते भी थे बापू, खानदान का सा एक बापू कहते थे। अच्छा। नवाबों को बापू का मतलब होता है वालिद, बिल्कुल ठीक है। तो और जितनी ये आवाम थी ये इनके सब बच्चे थे नवाब साहब के, तो वो एक बच्चों की तरह होता था। फिर इंसाफ था, वेरी लो टैक्सेस तकरीबन ना होने के बराबर, वेलफेयर स्टेट था, एजुकेशन वाज फ्री राइट फ्रॉम नीचे से फ्रॉम द प्राइम, लोगों की एक मोहब्बत थी रियासत के साथ, लंगर चलते थे पांच रियासत में। उसको तफसील से आपसे बात करनी है कि रियासत के खदोखाल क्या थे, लोगों की आखिर में कनेक्टिविटी क्या थी, बात आ गई इसके अंदर। और एक हेल्थ केयर भी था, तो मतलब ये था कि ये भी स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। तो इसके अलावा बहुत सी ऐसी जो रिश्ते थे जो एक कोई आसानी के एक हुक्मरान हैं तो वो जिसको कहते हैं ना द किंग ऑफ हार्ट्स, दिलों के ऊपर हुक्मरानी होती थी असल में। तो वो सिलसिला रहा, तो बिल्कुल आंखें बंद करके वहाँ के लोगों ने कहा कि जी ठीक है नवाब साहब, हम तो आपको आप पे भरोसा करते हैं क्योंकि आपके और आपके बाबा अमजदों ने हमें जो है वो इतने 100 साल तक के हमें कोई किस्म की कभी तकलीफ नहीं हुई। तो वो ये चीज़ मद्देनज़र रखते हुए उनने कहा कि अगर जो आप जो चाहें, ये हिंदू कम्युनिटी की बात, अगर जो आप चाहें तो हम आपके साथ हैं, अगर जो आप चाहें कि आप पाकिस्तान के अंदर अपना करना चाहते हैं तो हम आपके साथ हैं। और मतलब फैसले के इख्तियार नवाब साहब जो भी आप इख्तियार या व्हाटएवर इफ यू वांट टू रिमेन इंडिपेंडेंट या आप हिंदुस्तान के साथ करना चाहते हैं। तो नवाब साहब ऑप्टेड फॉर पाकिस्तान। तो चुनाचे फिर ये हुआ कि एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन जो था, एक लीगल डॉक्यूमेंट था, उसके ऊपर दस्तखत हुए। वो लीगल डॉक्यूमेंट जो था उस पर
पाकिस्तान की जानिब से कायदे आज़म रहमत अल्लाह अलैह ने एज़ द फाउंडर एंड फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने दस्तखत करे और ऑन द बिहाफ ऑफ द स्टेट रियासत की जानिब से तो नवाब महाबत खान जी एज़ अ सॉवरेन रूलर, क्योंकि ये स्टेट बिल्कुल ये एक्ट जो मैं बता रहा हूँ इसके तहत जब बरतानिया ने रिसीट करा, बरतानिया वापस हो गया तो जो रूलर्स थे वो सारे सॉवरेंट्स वापस दोबारा से, जो हमारा इनके साथ जो बरतानिया के साथ जब ये आए हैं और हमारी इनके साथ जो ट्रीटीज़ हुई हैं उससे पहला वाला जो स्टेटस था जो 1735 से लेके जब तक, तो वो जो था ये हमारा फिर एज अ सॉवरेन ऑफ द स्टेट, तो दो सॉवरेन स्टेट्स के दरमियान ये मायदा हुआ, द सॉवरेन स्टेट ऑफ पाकिस्तान और द सॉवरेन स्टेट ऑफ जूनागढ़। तो वो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन हुआ और हमारे दादा ने अपनी जानिब से अपनी रियासत की जानिब से और तमाम अपने गद्दी नशीन जो आने वाले हैं अपने उनकी जानिब से उनने जो है वो उसे दस्तखत करा और कायद आज़म रहमत अल्लाह अलैह ने उसे ऐसे गवर्नर। नवाब साहब आपकी यहाँ से एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद ना इसी किस्से को आगे कंटिन्यू करेंगे। नाज़रीन यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद नवाब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ये रियासत जूनागढ़ का जो केस था ये अब नवाब साहब की ज़बानी हम इसका किस्सा सुन रहे हैं, ये पीक पर पहुँच चुका है कि आखिर उसके बाद क्या हालात हुए कि आज नवाब साहब जो है वो पाकिस्तान में मौजूद हैं और रियासत जूनागढ़ के ऊपर हिंदुस्तान का कब्ज़ा। एक ब्रेक के बाद इसकी मजीद जाँच करते हैं। मौजूद हैं रियासत जूनागढ़ के कराची में मरकज़ में और हमारे साथ मौजूद हैं वाली रियासत जनाब मोहम्मद जहांगीर खान जी साहब। उनसे मालूम कर रहे थे कि रियासत जूनागढ़ का जो मुकदमा था उसके हवाले से क्या पेश रफ्त है, किस तरीके से पाकिस्तान के साथ जो इलाक था उसको हिंदुस्तान ने मानने से इनकार कर दिया और अपनी फ़ौजें भेज कर वहाँ पर कब्ज़ा कर लिया। नवाब साहब, कायद मोहम्मद अली जिना और नवाब महाबत खान दोनों के दरमियान इलाक की जो दस्तावेज़ थे उस पर दस्तखत हो गए, उसके बाद आखिर हिंदुस्तान के कब्ज़े में कैसे चले गए रियासत? इसके बाद फिर ये हुआ कि हिंदुस्तान ने अपने फौजें भेजी वहाँ और फौजें भेज के रियासत जूनागढ़ का कब्ज़ा ले लिया फौजों के ज़रिए। तो इसके बाद बस ये था कि हालांकि ये इलाक तो 15 सितंबर 1947 को हुआ था और 9 नवंबर 1947 यानी तकरीबन 2 माह तकरीबन जी हाँ हिंदुस्तान ने अपने, क्योंकि उनको ये इस बात का यकीन नहीं था कि नवाब साहब वहाँ हैं या कहाँ हैं। तो क्योंकि जो मायदा हमने करा था उसमें पाकिस्तान ने 3 चीज़ें हमसे वादा करा था, एक तो डिफेंस था, एक कम्युनिकेशन था और एक एक्सटर्नल अफेयर्स था, फॉरन अफेयर्स। तो वो स्टेट क्योंकि आपको पता है वो बरतानिया के साथ ये था कि जब हमारे हुए तो वो उनने कहा कि आप इतना पैसा आपने उसके अंदर क्यों आप लगा रहेंगे अपनी डिफेंस के अंदर, ये डिफेंस हम आपका करेंगे, बरतानिया ने कहा कि ये पैसा आपके पास बचेगा तो ये आप जो हैं इन द सोशल वेलफेयर ऑफ योर पीपल जो हैं आप अपने उसके ऊपर खर्च करें। तो हमारे पास तो कोई एक क्लास यूनिट्स नहीं थे जिसके अंदर आपका नेवी के शिप्स होते होंगे या आपके हैवी आर्टिलरी होती है या आर्मर्ड को दिफा करने का कोई ऐसा इंतजाम नहीं था, तो बेसिकली सिर्फ वो थे तो अपने सेरेमोनियल यूनिट्स वगैरह थे, पुलिस के दस्ते थे, कुछ लाइट इन्फेंट्री थी और कुछ लॉन्चर्स वगैरह थे। तो वो ये हुआ कि बट देयर वाज नो मैच with one Indian army, mechanized division, तो कोई कर सकता था। तो खैर वो फिर ये हुआ कि और पाकिस्तान ने तो वादा तो करा था मगर फिर वो हमारी पाकिस्तान की फौजें वहाँ पहुँच नहीं सकें बवाकर, तो ये था कि हिंदुस्तान में वो रख के फिर वो बैठ गए आज तक के। तो पाकिस्तान ने सरजफुल्ला जो थे पाकिस्तान के फॉरन मिनिस्टर उनको कहा कि आप ये करें कि आप यूएन में लेके यूएन के अंदर, फिर ये केस यूएन में पड़ा हुआ है आज भी और इट्स अ वेरी पावरफुल इशू और ये सारा एक इशू तो है ना हमारा। अच्छा नवाब साहब,
जो रियासत का मुकदमा था वो तो समझ में आ गया लोगों के कि बुनियादी तौर पर रियासत का इलाक हुआ, और दो माह से कुछ कम अरसे में हिंदुस्तान ने उसके ऊपर कब्ज़ा कर लिया। चूँकि रियासत के पास कोई बुनियादी तौर पर दिफा जो है वो अंग्रेज़ों के ज़िम्मे था, बरतानिया के ज़िम्मे था, तो दिफा की वहाँ ऐसी सूरत हाल नहीं बनी और रियासत के ऊपर कब्ज़ा हो गया। उसके बाद जो आपके दादा हजूर थे जो नवाब महाबत खान जी थे, तो क्या वो फिर पाकिस्तान आ गए थे? जी हाँ, असल में यही हुआ कि नवाब साहब ने जब ये कहा कि पाकिस्तान से बात चल रही थी, तो इनने ये कहा कि आप ऐसा करें कि आप पाकिस्तान आ जाएं। तो उनने कहा कि ठीक है, मैं तो वैसे भी आना चाह रहा था पाकिस्तान बात करने के लिए कायद आजम से। तो ये वहाँ से खामोशी से निकल के आए, मगर ये हुआ कि वो बात छुप नहीं सकी क्योंकि वो ईद उल अज़हा का मौका था, नवाब साहब मौजूद नहीं थे। नवाब ईद की नमाज जो है वो ईदगाह में जाके पढ़ा करते थे, तो वो मौजूद नहीं थे वहाँ। तो चर्चे तो ऐसे हो रहे थे और इलाक भी हो चुका था, तो ये था कि फिर वो बात वहाँ से खुल गई कि नवाब साहब जो है वो पाकिस्तान निकल गए हैं। अब पाकिस्तान में रियासत जूनागढ़ का क्या सेटअप है? ज़ाहिर है कि यहाँ आकर भी कोई हुकूमत का खत खाल तो कायम किए थे, क्योंकि जब रियासत का कोई सरबरा किसी दूसरे मुल्क में आए तो रियासत तो साथ उसके मुंतकिल हुई। जी हाँ, बिल्कुल, होना तो यही चाहिए कि यहाँ नवाब साहब अपनी एक तरह से जो -3 सब्जेक्ट्स इनको दिए हैं, तो एक तरह से हमारी हुकूमत कायम होती यहाँ, तो ये हो जाता तो बहुत बेहतर होता, क्योंकि वो फिर एक प्रॉपरली तरीके से फंक्शन कर सकती थी। अच्छा, तो नवाब साहब, जो रियासत जूनागढ़ का तारीखी एक पस मंज़र है, आपके ख़ानदान वाली रियासत था, रियासत के ज़िम्मेदार था, रियासत जूनागढ़ बुनियादी तौर पर थी क्या? जिस रियासत का पाकिस्तान के साथ इलहाक हुआ, कहा जाता है कि ये दूसरी अमीर तरीन रियासत थी हैदराबाद दक्कन के बाद, तो रियासत का बुनियादी खदोखाल कैसा था, लोगों का लाइफ स्टाइल कैसा था, ज़िंदगी कैसी थी, कितनी जदीद रियासत थी? यानी बहुत अच्छे, बड़ी अपने वक्त की बड़ी खुशहाल, एक बड़ी सुकून वाली रियासत थी, और हर किस्म की जो थी वो नवाबों ने अपने लोगों को हर किस्म की फैसिलिटीज़ दी हुई थी, तो आवाम बहुत खुश थी, बड़ा सुकून था, बड़ा लोगों के अंदर एक भाईचारा था। इंटर कम्युनिटीज जो थी मुस्लिम्स की और हिंदुओं की, कोई इस तरह की ऐसा कोई बात नहीं थी। सोशल वेलफेयर रियासत थी, एवरीथिंग वाज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट, तो कोई ऐसी बात नहीं थी। ज़ाहिर बात है, फिर इसके बाद हैदराबाद दखन के बाद मुसलमानों में दूसरे नंबर पर सबसे अमीर रियासत थी, और जहाँ ये पूरी 562 रियासतें थीं तकसीम हिंद से पहले, वहाँ जूनागढ़ जो थी वो मेरे ख्याल से 6 नंबर पर सबसे अमीर तरीन रियासत थी इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यूज। कोस्टल लाइन भी थी आपके पास पूरी? 100 माइल्स हमारे पास कोस्टल लाइन थी, 100 माइल उस पर हमारी बंदरगाहें थी, और वेरावल जो है आज, असल में ये तो गेटवे था, तो जितनी तिजारत होती थी मिडल ईस्ट से, तो वेरावल जो अभी आज वन ऑफ द गुजरात का प्रिंसिपल पोर्ट्स है, उसके ज़रिए होती थी। तो लोगों की फलाह के लिए क्या काम थे वहाँ पर, लोगों का तर्ज ज़िंदगी कैसा था रियासत जूनागढ़ में? बेसिकली एग्रीकल्चर कंट्री था वो, तो हर तरह की चीज़ थी, बड़ा फर्टाइल कंट्री था, तो वो लोग ये अपने एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज के ऊपर, अपने उनने अपनी मवेशियाँ रखी हुई थी, उनको अपना बेहतरीन रियासत जो थी वो घी बनाती थी, तो रियासत के अंदर कोई किस्म का डालडा या बेहतरीन तेल तो इस्तेमाल हो सकता था, जैसे मूँगफली का या दूसरी चीज़ों का तेल, मगर कोई इस तरह की कोई मसनूई चीज़ें जिसको कहते हैं वो नहीं हो सकती थी, बेहतरीन असली घी होता था, जो कि बड़े खुशहाल किस्म की बड़े खुशहाल रियासत थी, जो कि एक्सपोर्ट होता था रियासत जूनागढ़ से। अच्छा, लोगों का लाइफ स्टाइल कैसा था? रियासत फलाही रियासत थी या कोई टैक्सेस का बड़ा सख्त निज़ाम था? नहीं, देयर वाज बिल्कुल टैक्सेस तो बिल्कुल थे ही नहीं ना, बिल्कुल ना होने के बराबर थे टैक्सेस, और ये था कि जो भी था वो नवाब साहब अपने उसमें से और स्टेट के पास, बस अल्लाह ने इतना दिया हुआ था कि कोई हिसाब ही नहीं था। एक फ़कीरी सिलसिला था, दुआओं का सिलसिला था, तो पैसों की और उसकी कोई वो ही नहीं थी। आप सोचो कि उसके जब आदमी आते थे, उसके जो उनके जो कॉटियर्स होते थे या उनके जो मुलाजिम होते थे, तो उनके लिबास ऐसे होते थे कि आप देखें तो बोले कोई शहजादा आ रहा है।
जाने ये आलम था। तो वो तो आदमी खैर फेरी टेल की तरह हो गया, आदमी तसव्वुर भी नहीं कर सकता। जाहिर है 70-80 साल गुजर गए हैं तो लोग उस हिसाब से उसको उसकी फीलिंग्स भी अब लोगों के लिए इतनी अहम नहीं होगी। जी बिल्कुल, अब तो देखें ना, अब तो ये थर्ड जनरेशन आ गया, मगर कहने का सवाल ये हैगा कि जो उस वक़्त ज्यादती हुई और नाइंसाफी हुई जूनागढ़ के साथ, जूनागढ़ के लोगों के साथ, रियासत जूनागढ़ के साथ, उसके नवाबीन के साथ, तो वो तो देखें तारीखी है। हाँ बिल्कुल, वो तो बिल्कुल मौजूद हैगा उसके ऊपर। देखें ये हुआ कि जितने भी ये जो राजे महाराजा थे या जो भी नवाबीन थे, जब इनने अपनी, देखें इंटरनेशनल लॉस हैं, जब इनने अपनी रियासत को शमूलियत करी तो इनने लिख के करा, फिर उसके बाद इनके जो थे ओरिजिनल इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन जो हुआ, उसके बाद फिर इनके सप्लीमेंट्री इंस्ट्रूमेंट्स हुए, एडिशनल इंस्ट्रूमेंट्स हुए, और इसके बाद इनके मर्जर्स हुए। तो इनने अपने हाथ से लिख के वो करा कि हम अपनी रियासत की जो सरजमीन है हम सरेंडर करते हैं कि यह बेशक आपकी यूनियन के अंदर चली जाए। वहाँ वालों ने इंडियन यूनियन के अंदर करा, यहाँ वालों ने पाकिस्तान की। तो इस तरह का कोई सिलसिला हुआ नहीं। अच्छा, यूरोप में भी यही प्रैक्टिस रही है। आप देखें कि यूरोप के अंदर भी जहाँ रिपब्लिक्स आई या जहाँ इस तरह के जब मामलात आए, तो वहाँ जो बड़े आला ख़ानदान के जो लोग थे, जो बैठे हुए थे वहाँ, तो उनने कहा कि आप ऐसा करें कि फिर हम ट्रीटी करते हैं। उनना ठीक है, उनना हमको ये चाहिए, हमको ये चाहिए, ये जंगलात चाहिए, हमको इसके ऊपर राइट चाहिए, हमको ये किले चाहिए हमारे अपने उसके लिए। तो उन्होंने कहा ठीक है, आप ले लें आपको जो चाहिए, मगर जो वो था अपने पावर्स, राइट एंड प्रेरोगेटिव जो थे, जो वो इंजॉय कर रहे थे, वो उनने सरेंडर कर दिए, और जो दूसरी बाकी ज़मीनें थी वो उनने मर्जर कर दी वहाँ। तो ये प्रैक्टिस यूरोप में भी रही, ये प्रैक्टिस यहाँ हिंदुस्तान में भी रही, और कानूनी प्रैक्टिस यहाँ बिल्कुल रही, ये इसी तरह की रही। नवाब साहब, आपकी वजह से एक ब्रेक छोटा सा और लेते हैं। कुछ आपके ख़ानदान के जो नवाबीन थे उनके पस मंज़र के हवाले से भी ब्रेक के बाद बात करेंगे। और पाकिस्तान ने जो यूएन के अंदर मुकदमा किया था रियासत जूनागढ़ के हवाले से, उसमें क्या पेश रफ्त हुई, उसकी कानूनी हैसियत क्या थी, उस पर बात करेंगे नाज़रीन आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। नवाब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर खुश आमदीद, मौजूद हैं जूनागढ़ स्टेट हाउस के अंदर। हमारे साथ मौजूद हैं वाली रियासत जनाब मोहम्मद जहांगीर खान जी साहब, जिनसे रियासत जूनागढ़ के हवाले से हम बात कर रहे हैं कि उसका इलहाक जब पाकिस्तान के साथ हुआ था तो आखिर कब्ज़ा पाकिस्तान के पास क्यों नहीं है। नवाब साहब, लियाकत अली ख़ान और नेहरू के दरमियान कुछ टेलीग्राम्स का तबादला हुआ था, वो क्या दास्तान थी, उनमें क्या बातचीत हुई थी? उनमें यही जो उनने कहा कि हम जो है ये आपने जो वो करा हैगा ये हम इसको रिकग्नाइज़ नहीं करते हैं, आपने जो ऑक्यूपेशन करा हैगा उसका, यही उसने प्रोटेस्ट करा था लियाकत अली खान ने। तो नेहरू साहब ने कोई यकीन दिलाया था कि जी वो ऐसा कुछ नहीं कर रहे? मेरे ख्याल से ऐसा तो कुछ नहीं हुआ था, मगर ये था कि हमने जब वहाँ ये कब्ज़ा दिया था तो वो हमारे लोगों ने कहा था कि ये आर्जी तौर के ऊपर है, क्योंकि वो जब नवाब साहब का पता लगा कि वो यहाँ आ गए थे तो वो बिल्कुल उसमें वैक्यूम हुआ, और वैक्यूम की वजह से एक कलेप्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन का ख़तरा था, और इसके बाद फिर वो दूसरा भी बहुत सा अनरेस्ट था, क्योंकि वो कुछ और भी लोग आ रहे थे वहाँ से शरारत करने के लिए, बाहर से बम्बई से आए राजकोट, और फिर वो आके शरारत करना चाह रहे थे जूनागढ़ के अंदर, तो फिर वो भी अच्छा नहीं होता, क्योंकि उसके अंदर फिर वहाँ जो लोगों का नुकसान होता, सिविल डिसऑर्डर का बड़ा ख़तरा हो जाता। तो नवाब साहब ने कहा मुझे सिविल डिसऑर्डर नहीं चाहिए, ना मुझे कोई ब्लड शेड चाहिए मेरी ज़मीन पर। तो एक चीज़ इनको अमानतन तौर पर दी थी, तो वो आज बात ही नहीं कर रहे हैं आप उसके ऊपर। अच्छा, बल्कि हमारे भी बात करनी चाहिए, हम भी तो नहीं कर रहे हैं ना बात, मैं तो करता रहता हूँ बात, मगर सरकारों के दरमियान होनी चाहिए ये बात, मतलब एक कब्ज़े को जो है वो रिकग्नाइज होना चाहिए, उसके ऊपर बात होनी चाहिए। अच्छा नवाब साहब, आपका जो ख़ानदान था, पूरे नवाब एक सिलसिला था नवाबों का, उसके बारे में बताइएगा, वो उसका कहाँ से शजरा क्या था आप लोगों का बुनियादी तौर पर? मैं सबसे पहले आपको ये बताऊँ कि देखें ऐसी कई रियासतें थी हिंदुस्तान में जिनने एक्सीड करा हिंदुस्तान में,
जहाँ महाराजा जो थे वो हिंदू थे या सिख थे, राजपूत थे, मगर उनकी जो प्रजा थी वो मुसलमान थी। तो अब कश्मीर भी तो था, वहाँ भी तो अक्सरियत मुसलमानों की थी, तो वहाँ के जो महाराजा थे उन्होंने तो एक्सीड करा हिंदुस्तान के साथ, समझे। तो यहाँ हमारे जो जूनागढ़ में अब जो अक्सरियत हिंदुओं की थी तो कोई मसला नहीं था। वो नवाब साहब जो थे वो उनसे नवाब साहब से सब राजी थे वो लोग। और ऐसी कई रियासतें थी जिनके रेफरेंसेस उनने दिए हैं कि आपने वो केस के अंदर जब वहाँ अकवाम मुत्तहिदा में बात हुई। तो दूसरा आपका ये जो आपका सवाल था आपके खानदान के, बारे में, तो ये तो एक खैर हमारे ख़ानदान की तो एक बहुत तवील तारीख हैगी, क्योंकि अगर जो मैं लेके जाऊँ तो मैं ऐसे हज़रत आदम अलैहि सलाम के ज़माने से मेरे पास शजरा पड़ा हुआ है हमारे ख़ानदान का। ये था कि फिर फतेह मक्का पर भी वहाँ थे हमारे जद अमजद, और इससे पहले कि ये जब हुमायूं को जब शेर शाह सूरी ने हटाया है हिंदुस्तान की गद्दी से, तो ये निकल के चले गए और ये इस तरह इन्होंने गश्त करा था पूरा, और ये करते करते फिर ये कंधार पहुँचे। तो हमारे बाबा जद अमजद जो थे वो सब वहाँ अफगानिस्तान की हुकूमत में हुआ करते थे उस ज़माने में। बेसिकली हम लोग अफगान से हैं, अफगान पश्तून से हैं। तो फिर ये हुआ कि वहाँ से इनकी कोई मुलाकात हुई, क्योंकि उनके अपने लश्कर हुआ करते थे, उस्मान खान बाबी जो थे हमारे जद अमजद। तो उनने कहा कि हम तो जा रहे हैं अभी, और आप उन्हें रिक्वेस्ट करी हुमायूं ने कि आप चलें, तो वो उनके साथ हो गए और ये लोग गए। फिर वहाँ जंग लड़ी और वो जंग लड़ के इनने फिर हुमायूं को वापस बिठा दिया। इसके बाद फिर ये मुग़लों के दरबारों में रहे। तो तारीख इस बात की शहादत देती है कि जितनी इज्जत मुग़ल बादशाहों करते थे अपनी, और जितनी उनकी इज्जत थी उनके दरबारों में वहाँ, इससे किसी तरह कम हमारे जद अमजद जो थे सारे, उनकी कम इज्जत नहीं थी, उनके बराबर इज्जत, वो खुद भी बड़ी इज्जत करा करते थे। और इसके बाद मुख्तलिफ काम उनने करे दरबारों में, असाइनमेंट्स लिए बहुत से जो रियासती मामला होते हैं। तो ये था कि वो उनने पूरे करे, और जब भी वो काम करा करते थे तो इन रिकग्निशन टू द सर्विसेज जो ये रेंडर करते थे, जो देते थे ये उनको, उसके बदले में उनको ज़ाहिर रियासत जो थी वो सल्तनत, बल्कि सल्तनत थी हिंदुस्तान की। तो ये तो फिर उसको काट के डोमिनियंस बना दिए इन लोगों ने, मगर हिंदुस्तान की तो सल्तनत थी। तो ये सल्तनत जो थी ये तो इसके अंदर भी हमारे बाप दादा उनका खून था इसके पायों में, ये सल्तनत हम लोगों ने बनाई थी इतनी बड़ी। अच्छा नवाब साहब, आज आप रियासत जूनागढ़ किस तरीके से एक्ट कर रही है, फेडरेशन भी आपकी बनाई है, उसके तहत मुख्तलिफ प्रोग्राम भी होते हैं, तो वो क्या एक्टिविटीज़ हैं बुनियादी तौर पर, किस तरीके से रियासत का नाम आपने आज भी जिंदा रखा है? देखें, ये तो बहुत मेरे लिए मुश्किल काम रहा, मगर ये था कि इसके अंदर जो पाकिस्तान के लोग थे और खासतौर हमारे जूनागढ़ के जो लोग थे, और तो उस उन लोगों ने हमारा बड़ा साथ दिया इसके अंदर। तो जब भी मैं आता हूँ कोई सोशल तकरीब, सोशल हम करते रहे बहुत, तो सोशल में भी ये होता है कि जहाँ नवाब जूनागढ़ नाम आ गया, वहाँ जूनागढ़ का पूरा जो था वो जूनागढ़ का केस फिर खुल गया, जिंदा हो गया वहाँ। तो वो इस तरह करके हमने करा, और हम जूनागढ़ पर बोलते भी रहे हैं, और हमने बड़े सेमिनार्स भी करे हैं, और मैंने पूरे पाकिस्तान में करे, हमने लाहौर में कई करे प्रोग्राम्स, कई इंटरव्यूज़ दिए मैंने, इस्लामाबाद में दिए मैं, जैसे लॉयर्स फोरम को एड्रेस करा मैंने जाके, मैंने इस तरह के बहुत मुख्तलिफ फोरम्स के अंदर मैं बैठा, वहाँ हमारी बातचीत हुई। इसके अंदर हज़रत सुल्तान मोहम्मद अली साहब जो हैं अभी जो पदमनशीन हैं, हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के दरबार शरीफ हैं, उनके छोटे भाई हैं हज़रत सुल्तान अहमद अली साहब, लोगों ने इनका एक थिंक टैंक है का वहाँ मुस्लिम इंस्टीट्यूट के नाम से, उन लोगों ने हमारा बड़ा सपोर्ट करा। और इस तरह बहुत से लोगों ने, मैं जब जाऊँगा तो बार एसोसिएशन के अंदर इस्लामाबाद के कोर्ट्स के अंदर उनके जो थे उनने मुझे वहाँ दावत दी,
तो मुझे भरपूर याने लोगों की तरफ से तो बड़े सेमिनार्स हुए, बड़ी मीटिंग्स होती रहीं। तो इस तरह हम लोग इन टर्म्स ऑफ प्रेस एंड पब्लिसिटी एंड जिंदा आपने रखा डिप्लोमेसी के तहत हमने करा है कि एक इशू है उसको जिंदा रहना चाहिए। अच्छा नवाब साहब, 15 सितंबर वो दिन जिस दिन फसील पे परचम लहराया गया पाकिस्तान का, ये दिन जब आता है तो आपको जाहिर है कि याद तो एक पूरे किस्से की आती होगी। आज की जो नस्ल है 60-70 साल से ऊपर का एक अरसा पाकिस्तान को आज़ाद हुए हो चुका है, वो जाहिर है कि जूनागढ़ हो या जो इलाहाबाद के वक्त के सारे तकालीफ थी या लोगों की जो कुर्बानियाँ थी उससे उस तरीके से वाकिफ नहीं है। तो आज की नस्ल से आप क्या तवक्का रखते हैं, रियासत जूनागढ़ के वली अहद की हैसियत से आप उनको क्या मैसेज देते हैं कि जूनागढ़ के किस्से को कितना उन्होंने जिंदा रखना है? जी देखें, मैं तो आपको ये बताऊं कि जहाँ जहाँ जिन खसूसन नौजवान नस्ल जो है हमारी, जहाँ जहाँ ये पैगाम पहुँचा है तो वो सब लोग जो है बड़ा जज्बा रखते हैं और सब मैं कहता हूँ कि बिल्कुल तैयार हैं कि जी हम बिल्कुल आपके साथ हैं नवाब साहब और हम जूनागढ़ के कॉज के साथ। अनप्रीसीडेंटेड, यानी कि मैं जब निकला मैं और मैंने ये करा इतने सालों में, तो इतने साल का तजुर्बा मैं बयान कर रहा हूँ आपको, तो बिल्कुल एब्सोल्युटली। अच्छा नवाब साहब, कश्मीर का मुकदमा आजकल बड़ा सुर्खियों के अंदर है और कश्मीरियों पे भारत जो है वो बड़ा जुल्म सितम का भी एक पूरे पहाड़ उसने ढहा रहा है। तो जब आप कश्मीरियों की तरफ देखते हैं एक रियासत के वली अहद की हैसियत से, तो क्या तकलीफ़ आपको महसूस होती है, क्या आप सोचते हैं कि क्या जुल्म? देखें, हर इंसान जो है जिसमें थोड़ी सी भी इंसानियत है, जब वो कश्मीर के इशू को देखेगा, वहाँ के लोगों की तकलीफ बातों को देखेगा कि लोगों को कैद कर दिया है, उनके खाने का मसला है, उनकी दवाइयों का मसला है, तो हर इंसान को तकलीफ़ तो होती है। बल्कि आप देखें कि हिंदुस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा संजीदा तबका भी रहता है, उन लोगों ने कितना प्रोटेस्ट कराएगा कि क्या कर रहे हैं वहाँ के इनके हिंदू कम्युनिटी के लोगों ने वहाँ प्रोटेस्ट कराया कि ये जो हो रहा है ये तरीक़ेकार गलत हैगा ये, तो इसमें हमें बहुत तकलीफ़ है। और ये है कि अगर जो हिंदुस्तान ये कहता है कि ठीक हैगा वहाँ जो है अच्छी रहता है जो है वो हिंदुओं की है, तो लिहाजा यह है, तो वो भी उसने उसको भी रख लिया, वो उनके जो थे महाराजा के जो अग्रीमेंट्स थे आज उसके ऊपर भी वो कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रहा है, और यह हैगा कि उसको भी कुछ एक्ट वगैरह उनने ऐसे अपने उसमें पार्लियामेंट में पास करके उनने जो है उसकी जो एक इंडिपेंडेंट हैसियत जो थी उनका एक स्टैंड स्टिल अग्रीमेंट हुआ था, तो बहुत बोल रहे हैं, उनकी ग्रैंड डॉटर भी बहुत बोल रही हैं, मैं उनको भी सुना हूँ जो महाराजा जो थे कश्मीर के जिन्हें जो उस वक्त रूलर थे अपने, तो और बाकी बहुत सा वहाँ हिंदुस्तान के लोग भी कह रहे हैं और पूरी दुनिया के लोग कह रहे हैं, क्योंकि जाहिर है जहाँ इतनी नाइंसाफ़ी होगी और जहाँ इस तरह की तकलीफ दे चीज़ें जो होंगी, तो वो तो फिर ये है कि फिर इट इज़ नॉट गुड। आलमी बरादरी से क्या मुतालबा आप करते हैं, क्योंकि जूनागढ़ का केस जाहिर है कि वो आपकी रियासत है ना, आपकी मिल्कियत की रियासत है, उस पर कब्ज़ा किसी और का है और वो कानूनी कब्ज़ा नहीं है, चाहे जो है वो 100 साल भी गुजर जाए, 70 गुजरे, 100 भी गुजर जाएंगे तो कब्ज़ा आपका है। बिल्कुल, आलमी बरादरी से आप क्या था? कब्ज़ा उनका है। जाहिर है कि रियासत आपकी है लेकिन कब्ज़ा उनका है, ये बिल्कुल इसी तरह है कि इस बंगलों के ऊपर आके कोई कब्ज़ा कर ले और वो कहेगा जी ये मेरा है, तो जाहिर है कि जगह आपकी है उसके ऊपर कब्ज़ा किसी और का है। आलमी बरादरी से क्या मुतालबे हैं? बिलाल सूफी साहब जो हैं, अहमद बिलाल सूफी, इंटरनेशनल रेप्यूट के लॉयर हैं पाकिस्तान में, उनकी बड़ी उनको रिकग्निशन है, पाकिस्तान के केसेस जो हैं ये करते हैं इंटरनेशनल केस कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाके और मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर जाते हैं पाकिस्तान के इशू, वो ये कहते हैं कि नवाब साहब उसकी रजिस्ट्री तो आपके हाथ में है जूनागढ़ की, कब्ज़ा उनका आएगा तो ये स्टेटस बना हुआ आएगा, तो जाहिर है ये जो है ये तो इशू तो है और ये तो देखेंगे, ये कभी इशू तो देखें ख़त्म नहीं होता है जब तक कि इसका ये इट्स अ वेरी लीगल इशू, उसको लीगली जब तक के ख़त्म नहीं करा जाए वो ख़त्म नहीं होगा,
तो लीगल ऑप्शंस क्या हैं, यूएनओ के अलावा आलमी अदालत में जाया जा सकता है, रियासत पाकिस्तान के पास क्या लीगल रास्ता है रियासत को वापस, रियासत जूनागढ़ को? हमने तो फॉरेन अफेयर्स पाकिस्तान को दे दिया, तो ये तो पाकिस्तान की अब जिम्मेवारी है, ये उनकी अपने वो है कि वो क्या पॉलिसीज बनाती हैं फॉर द फ्यूचर ऑफ जूनागढ़ पर, क्या वो सोचते हैं। चलें, बहुत शुक्रिया नवाब साहब, आपने वक्त दिया। नाज़रीन, यहाँ पर प्रोग्राम ख़त्म करने का वक्त हुआ चाहता है, लेकिन इस गुफ्तगू के साथ के जहाँ कश्मीर हमारी शहर अग है, वहाँ जूनागढ़ भी जो है वो हमारा हिस्सा है, हमारे जिस्म का एक हिस्सा है, हमारा अटूट अंग है, और तकमील पाकिस्तान का एजेंडा जब भी मुकम्मल होगा कि जब हम जूनागढ़ को भी अपने पास रखेंगे, जूनागढ़ की रियासत भी हमारी होगी, और नवाब साहब, उनकी पूरी फैमिली, उनका पूरा ख़ानदान, उनका पूरा जो सिलसिला है, वो इस बात का मंतज़र है कि कब हुकूमत पाकिस्तान इस हवाले से भी, जिस तरह से कश्मीर के हवाले से आवाज़ उठाई जा रही है, इसी तरीके से जूनागढ़ के हवाले से भी आवाज़ उठाएगी। आज के दिन का यही पैगाम था, अगले प्रोग्राम तक के लिए याद दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।